देवी अहिल्या कैंसर हॉस्पिटल इंदौर में एक और पेशेंट का फीडबैक। नवल किशोर जी हमारे यहाँ एडमिट हुए हैं। ये धार से हैं, इनको सीए लंग्स है। नवल जी को जब पता चला कि इनको कफ हुआ और कफ के साथ ब्लीडिंग आना शुरू हुई, इन्होंने जांच कराई और इनको डायग्नोस हुआ कि इनको लंग्स में कैंसर है। इन्हें कहीं से देवी अहिल्या हॉस्पिटल के बारे में पता चला और ये यहाँ पे एडमिट हुए। हमने इनको 7 दिन का ट्रीटमेंट दिया है और 7 दिन के ट्रीटमेंट में इनको कितना रिलीफ लग रहा है ये खुद बताएंगे। जी बोलिए, क्या आप क्या तकलीफ़ थी और अभी आप एडमिट हुए उसके बाद क्या लगा? एडमिट होने के बाद तो मतलब ब्लीडिंग बंद ही हो गई। खांसी के साथ जो ब्लीडिंग आती थी वो बंद हो गई है। खांसी में भी फ़र्क आया है? खांसी में फर्क आ गया। पहले जो खांसी हो रही थी उसमें फ़र्क आया है। चलिए, अभी हमने आपको कोई एलोपैथी दवाई नहीं दी, सिर्फ हमारी इलेक्ट्रो होम्योपैथी मेडिसिन से ही हमने ट्रीटमेंट किया है। इनके साथ इनकी बेटी आई हैं, वो बताएंगी कि ट्रीटमेंट में कितना फ़ायदा और कैसा रहा। जी, मेरे पापा को मतलब है ना 30% फ़ायदा हो गया है अभी 7 दिन में। 7 दिन में ही इतना फ़ायदा आपको लग रहा है? मतलब काफ़ी इनको तकलीफ हो रही थी और ब्लड भी बहुत आ रहा था खांसी में, लेकिन अब बहुत मतलब इनको फर्क पड़ गया है। चलिए, हाँ नवल जी, हम आपको 1 महीने की मेडिसिन दे के डिस्चार्ज कर रहे हैं और ऐसी उम्मीद करते हैं कि जो फ़ायदा अभी आपको 7 दिन में पड़ा है वो आगे भी काफ़ी फ़ायदा रहेगा और ये खांसी और जो ब्लीडिंग वगैरह जो थी वो काफ़ी हद तक तो कम हो गई है और पूरी तरह से आप स्वस्थ होंगे, ऐसी कामना करती हूँ। और इस वीडियो के माध्यम से बताना चाहती हूँ कि जो भी इस तरह के कैंसर पेशेंट हैं जो एलोपैथी दवाई नहीं लेना चाहते, वो देवी अहिल्या हॉस्पिटल में आके अपना ट्रीटमेंट करा सकते हैं। धन्यवाद।